नमस्कार दोस्तों, इजी इंजन जिप्सी चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, जिप्सी के इंजन बे से अगर एबनॉर्मल साउंड है तो उसके कॉज और रेमेडीज़ वो बताता हूँ कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए चलिए पहले मैं बताता हूँ कि इंजन बे से जो साउंड आ रही है वो एक तो क्लच की ग्राइंडिंग नॉइज़ है ना। क्लच पेडल जब ऑफ़ करते हैं, बताता हूँ मैं आपको। यहाँ पे जैसे कि एक क्लच है, क्लच इंजन स्टार्ट है और एक क्लच पेडल अगर ऑफ़ करता हूँ, यहाँ ऑफ़ करने पे क्या हो जाएगा कि इंजन एकदम स्मूथ साइलेंट चलने लगता है। और जब मैं रिलीज़ करता हूँ ऐसा तो कुछ साउंड आता है। तो ऐसे ही मतलब रिलीज़ कंडीशन के अंदर में साउंड आएगा। और जब क्लच पेडल अगर ऑफ करा है तो साउंड नहीं आता है। जो ग्राइंडिंग नॉइज़ आती है, वो ग्राइंडिंग नॉइज़ जो होती है वो क्लच रिलीज़ बैरिंग की होती है ना। तो क्लच रिलीज़ बैरिंग अगर रिप्लेस कर दिया जाए तो ये आवाज़ जो है वो चली जाएगी, है ना। अगर नहीं भी रिप्लेस करते हो तो डजेंट मैटर, उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला है कि भाई वो आवाज़ है तो मुझे बैरिंग अभी कंपलसरी करना ही पड़ेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप अगर रिप्लेस करना चाहे तो ऐसे साउंड बंद हो सकता है, अगर नहीं है तो फिर क्लच ऑफ करोगे तो साउंड बंद हो जाएगा। दूसरा एक बताता हूँ आपको, यहाँ पे इंजन बे के अंदर में, है ना, एक साउंड दूसरी रहती है इंजन बे में। तो इंजन बे में से एक आवाज़ आती है ना, एक साउंड आती है कब इंजन जब स्टार्ट करते हैं तब, या हायर एक्सीलरेशन करते हैं तब, या तो फिर व्हीकल को फर्स्ट गियर में लेके जैसे ही रोड पे गए उस टाइम पे वो बेल्ट में से आवाज़ आती है, चीची चीची करके आवाज़ आती है। तो क्या होता है, ये जो बेल्ट यहाँ पे मैं बता रहा हूँ ना, ऑल्टरनेटर के बाजू में, ये यहाँ से ये कैप्चर हो रहा है ना, तो ये बेल्ट जो है, ये बेल्ट ऑल्टरनेटर के ऊपर में लगा हुआ है। वाटर पुली को कनेक्ट करते, वाटर पुली और फैन को कनेक्ट करते हुए बेल्ट रोटेट होता है। तो बेल्ट लूज़ होने की वजह से वो आवाज़ आती है। तो इसमें दोस्तों ऑयल छोड़ देने से वो आवाज़ बंद हो जाती है। तो लेकिन ऐसा मत कीजिएगा, ऑयल छोड़ने से क्या होता है, रबर पार्ट जो है, बेल्ट है, वो सब ख़राब होता है। तो ऑयल उसको खाता है तो उसकी लाइफ जो है डिटेरियोरेट होती है। तो ऐसा नहीं करना है, आपको बेल्ट का टेंशन बढ़ाना है, सफिशिएंट टेंशन बढ़ाना है, ज़्यादा बढ़ाना नहीं है। अगर ज़्यादा बेल्ट का टेंशन अगर बढ़ा दिया तो फिर बेल्ट टूट जाएगा, और टूट जाएगा तो अल्टरनेटर वर्क नहीं करेगा। तो फिर बैटरी के वोल्टेज पे व्हीकल जहाँ तक चला वहाँ तक चलेगा, उसके बाद बंद हो जाएगा, है ना। तो अल्टरनेटर का जो बेल्ट है उसको टाइटिंग करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ से ये जो ये स्लॉट देख रहे हो, लंबा पूरा स्लॉट है ना, अल्टरनेटर के ऊपर में 12 नंबर की बोल्ट है। तो ये 12 नंबर की बोल्ट को आपको लूज़ करके और ये अल्टरनेटर को पीछे लेना है। अल्टरनेटर को पीछे लेने के लिए यहाँ पे बारी या टॉमी ऐसा कुछ भी डाल के हल्के से बैक लेना है। और यहाँ पे ज़्यादा ताकत करोगे तो टूट जाएगा। एल्यूमिनियम अलॉय का पार्ट है, जो अल्टरनेटर का बॉडी जो है वो एल्यूमिनियम अलॉय पार्ट है। तो इसको बैक लेते हुए इसको टाइटिंग कर लेना है। टाइट करने के बाद बेल्ट का टेंशन जो है वो सफिशिएंट होना चाहिए, और उसके बाद स्टार्ट करोगे तो आप वो जो ची आवाज़ जो है बेल्ट के स्लिपिंग की आवाज़ वो गायब हो जाएगी, मतलब बंद हो जाएगी। तो इस तरह से आप उसको सॉल्व कर सकते हो। आई होप सो दिस वीडियो यूजफुल टू यू। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद। जय हिंद।